हजरत सलमान फारसी रदी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं रमजान शुरू होने से पहले नबी पाक ने हमें मस्जिद में बुलाया और इरशाद फरमाया, लोगो तुम पर एक महीना आने वाला है जिसमें अल्लाह अपने बंदों पर खास किस्म की रहमतों का नुज़ूल फरमाता है। और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस महीने में तुम नफल पढ़ोगे तो अल्लाह फर्ज के बराबर सवाब अता फरमाए और फर्ज का सवाब अल्लाह 70 गुना अता फरमाए। सहाबा का मिजाज ये था कि जहां उन्हें पता चलता था ना इस नेकी का सवाब ज्यादा है तो वो भागकर उस नेकी की तरफ तवज्जो करते थे। हजरत अनस बिन मालिक रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, जब नबी पाक अलैहिस्सलाम ने रमजान की शान बयान की तो सहाबा का ये मिजाज बन गया कि वो अपने सारे काम रमजान से पहले समेट लेते थे। यकम रमजान को वो मस्जिदों में डेरे लगा लिया करते थे।